ਇੱਥੇ ਬੈਠਣਾ ਠੀਕ ਹੈ। ठीक है। बैठ गए ऐसा जा करना रख ला 30 सेकंड 30 सेकंड होल्ड रखना 30 सेकंड होल्ड रख ला इस तरह ठीक है। फिर सिंगल फिर थले फिर होल्ड रखना था होल्ड फिर होल्ड रखना इस तरह फिर इस तरह कर लेना ठीक है। आगे हम बैठ जाना इस तरह हल्का हल्का पुश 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 करना पुश इस तरह फिर करके फिर